हे दोस्तों, ये M1 फोटो हाइमर्स जो कि एक हाई मोबिलिटी आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम है जिसको अमेरिकन आर्मी के लिए लेट 1990s में लॉकहीड मार्टिन द्वारा बनाया गया है। और हाल ही में इस मल्टीपल रॉकेट सिस्टम का इस्तेमाल रशियन यूक्रेन वॉर में भी किया गया। साथ ही अमेरिका द्वारा इसका इस्तेमाल अफगान इन्वेजन, सीरियन सिविल वॉर और इराकी सिविल वॉर में भी किया गया। यह रॉकेट लॉन्चर अपने साथ 6 मिसाइलों को कैरी करता है और 300 किलोमीटर की रेंज तक अटैक करता है। इसकी स्पीड की बात करें तो मैक्सिमम स्पीड 85 किलोमीटर पर आवर और ऑपरेशनल रेंज 480 किलोमीटर। तो इसी तरह के वीडियोज़ के लिए इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।